मैं हूं अमित। स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से एके इन्फो बिहार झारखंड के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज एक स्टूडेंट का फ़ोन है। चूँकि मैं ऑडियो सेक्शन पे बात कर रहा था तो एक स्टूडेंट का फ़ोन आया है और ये इसमें प्रॉब्लम ऑडियो से रिलेटेड है। मैं इसको चेक करवा देता हूँ पहले। ये देखिए, तो इसमें प्रॉब्लम ये हो रही है कि हम कोई भी ऑडियो अगर बजाना चाह रहे हैं तो उसका कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख रहे हो, मैं ऑडियो को कमांड दे रहा हूँ बट कोई भी आवाज़ यहाँ से सुनाई नहीं दे रही है, जबकि वॉल्यूम इसका पूरा का पूरा फुल है। ठीक है, अच्छा, ये सेट पे पहले से ऑलरेडी किसी ने वर्क कर रखा हुआ है, तो हमें इस चीज़ को आज मैं इसको डायग्नोस करूँगा। इसका ऑडियो सेक्शन पूरी तरीके से आपको बताऊंगा भी कि कैसे ऑडियो फंक्शन करता है, और साथ ही साथ इसको रिपेयर भी करूंगा मैं। ठीक है, तो आइए सबसे पहले मैं आपको बोर्ड दिखा देता हूं। एक्चुअली इस पे ऑलरेडी मैं डायग्नोस कर चुका हूं, बट चूंकि किसी ने ऑलरेडी इस पे काम किया हुआ है तो इस वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है, और ये डायग्नोस खुद यहाँ के स्टूडेंट ने किया है। किस तरीके से डायग्नोस किया है वो ये मैं आपको वीडियो के दौरान जब थ्योरी इसकी बताऊंगा तो उस समय मैं बताऊंगा आपको। देखिए, तो फिलहाल ये इसका जो है, ये इसका रिंगर का सेक्शन है। ठीक है, यहाँ पे इसकी रिंगर आईसी लगी हुई है और ये इसकी रिंगर आईसी लगी हुई है और इसके ये दो कॉइल लगे हुए हैं जो कि इस रिंगर आईसी के आउटपुट में लगे हुए हैं। ठीक, तो सबसे पहला काम मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं ये चेक कर लेता हूँ कि इसकी जो रिंगर आईसी की जो आउटपुट लाइन है जो कि स्पीकर को बजाती हैं, वो लाइंस ओके हैं कि नहीं है। तो उसके लिए पहले मल्टीमीटर को मैं डायोड रेंज पे रख देता हूँ। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, तो इसको यहाँ पर जो ये कॉइल लगे हुए हैं, सबसे पहले ये इसका जीआर लेता हूँ, जिससे कि हमें ये पता चले कि हमारा जो स्पीकर का लाइन है वो उसका जीआर ओके है या नहीं है। तो यहाँ पे मैं प्रॉप को पहले कॉइल पे रखा, तो यहाँ पे देखिए 544 का वैल्यू दे रहा है दोनों साइड में, यानी इसकी लाइन बिल्कुल ओके है। उसके बगल में भी एक कॉइल लगा हुआ है, ये भी लगभग 542 का वैल्यू दे रहा है। तो लगभग दोनों का जीआर सेम होना चाहिए, थोड़ा बहुत डिफरेंस रहे तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो कुल मिला जुला करके दोनों का ट्रैक सही है। एक बारी मैं इसकी हॉट टेस्टिंग भी करूंगा, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि जीआर ओके रहता है बट जो आईसी होती है तो वो सही नहीं होती है, या आईसी के जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो पूरी नहीं होती हैं, तो आईसी जो है वो आउटपुट नहीं करती है। जीआर क्या बताता है हमको? जीआर बस ये बताता है कि आईसी से उस ट्रैक का कनेक्शन है या फिर नहीं है, बट जो वोल्टेज है वो हमें बताता है कि जो आईसी है वो प्रॉपर वर्क कर रही है कि नहीं, यही फर्क होता है। तो अभी हमको चेक करना है इसका वोल्टेज। और वोल्टेज चेक करने के लिए हमें फ़ोन को ऑन करना पड़ेगा, ऑन करके हमें कमांड देना पड़ेगा। ये ऐसा सेक्शन नहीं है कि सेट को ऑन किया तुरंत वहाँ वोल्टेज आना शुरू हो जाएगा। ये चूंकि रिंगर का सेक्शन है, तो जब हम रिंगर से यानी ऑडियो से रिलेटेड कोई कमांड देंगे तभी हमारा ऑडियो सेक्शन वर्क करेगा और उस कॉइल पे हमको वोल्टेज देखने को मिलेगी। तो पहले मैं वही जिस तरीके से मैं चेक करके आप लोग को दिखाया था उसी तरीके से एक साउंड प्ले करूंगा, और साउंड प्ले करने के दौरान फिर तब मैं वोल्टेज को चेक करूंगा। तो चलिए, मैंने एक साउंड प्ले कर दिया है। अब वो जो कॉइल है उन कॉइल पे मैं वोल्टेज चेक कर लेता हूँ। वोल्टेज चेक करने के लिए मल्टीमीटर को हम वोल्टेज रेंज पे सेट कर लेंगे और यहाँ पे चेक करेंगे। तो देख सकते हैं जैसा कि हमारा अभी ऑडियो बज रहा है, बट कोई भी वोल्टेज हमको यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है। तो वोल्टेज नहीं मिल रही है तो जायज़ सी बात है कि हमारा रिंगर जो है वो वर्क करने वाला नहीं है। जबकि ऑडियो हमारा अभी भी बज ही रहा है बट कोई भी वोल्टेज नहीं मिली है।
तो अब हमको यहाँ पे क्या क्या करना होगा, तो हमको ये चेक करना होगा कि हमारी जो रिंगर आईसी जो है, ऑडियो एम्पलीफायर, वो प्रॉपर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अब वो प्रॉपर तभी वर्क करेगा जो जब उसकी रिक्वायरमेंट पूरी होगी। तो उसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है, तो इसके लिए हम चलते हैं सिमेटिक डायग्राम में। पहले हम इस रिंगर के सेक्शन को प्रॉपर वे में समझते हैं। तो अब समझने के दौरान हम उनकी रिक्वायरमेंट्स को चेक भी करेंगे। अगर रिक्वायरमेंट सारी ओके रहती हैं तो हमारा रिंगर आईसी का भी प्रॉब्लम हो सकता है, तो रिंगर आईसी को भी चेंज करेंगे और चेंज करके भी चेक करेंगे, या कोई रिक्वायरमेंट अगर मिसिंग रहेगी तो उसे भी हम पूरी करेंगे और तब चेक करेंगे कि हमारा रिंगर वर्क करता है या नहीं। तो आइए सिमेटिक्स पे चलते हैं। मैंने यहाँ पर 9A का जो है लेआउट लिया हुआ है और ये हमारा जो है 9A का सिमेटिक है। ठीक है, तो हम लेआउट और सिमेटिक के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे कि हमारा सेक्शन रिंगर का किस तरीके से वर्क करता है। तो सबसे पहले तो हमें रिंगर जो हमारी आईसी है वो कहाँ पे है ये देखना होगा लेआउट में। तो इस जगह पे ये रही हमारी रिंगर आईसी। तो ये जो रिंगर आईसी है इसका नंबर है U1701। मैं सिमेटिक्स में आ करके और U1701 सर्च करता हूं। U1701 सर्च किया तो ये जो है ये हमारा आ गया रिंगर सेक्शन आ गया। अब देखिए यहाँ पे जो रिंगर आईसी है ये हमारी 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 और 15 बॉल की है टोटल। ठीक है, अब ये 15 में से कुछ ग्राउंड के हैं, तो सबसे पहले हम ग्राउंड को क्या करते हैं, साइड कर देते हैं। तो अब उसमें C2 C4 और हाँ C2 C4 जो दो है हमारा ये ग्राउंड का है, बाकी जितने बचे 13 के 13 वो क्या है, सप्लाई के। तो हमें इन्हीं सप्लाई को समझनी है। तो सबसे पहले ये जो हमारी रिंगर आईसी है, वर्किंग के लिए इसको एक वोल्टेज चाहिए होता है। तो जो वर्किंग वोल्टेज होता है इसका वो होता है वीसीस बोले तो वीपीएच होता है। ठीक, तो इसको वर्किंग वोल्टेज के रूप में वीसीस मिलती है। तो वीसीस एक रजिस्टर के माध्यम से आईसी के B3 और A3 बॉल पे मिल रही है। तो सबसे पहले रिक्वायरमेंट तो हमारी यही होनी चाहिए जो कि पूरी होनी चाहिए। ठीक है, अब उसके बाद जब वोल्टेज इस आईसी को मिल जाता है तो अब कब इसको चालू होना है, कब इसको बंद होना है, इसके लिए एक इनेबल चाहिए जो कि इसको मिलता है सीपीयू आईसी से, जो कि आ रहा है इसके A4 बॉल पे, और उसके साथ यहाँ पे एक टीपी भी लगी हुई है। तो अब यहाँ 1.8 वोल्ट बनता है, लेकिन ये तब बनेगा जब हम कोई ऑडियो प्ले करने का कमांड देते हैं, तो उस समय यहाँ पे 1.8 मिलता है, जो कि इसको हम लोग एक तरीके से कह सकते हैं भाई ये इनेबल है। जब आईसी को काम करना होगा उस समय आएगा, जिस समय नहीं आएगा तो फिर आईसी वर्क नहीं करेगी। अब जब ऑडियो हमारा बंद रहता है तो ये वोल्टेज नहीं भी आता है। ये दो तो हो गए। अब जो हमारी ऑडियो आईसी है वो इस रिंगर आईसी को डेटा देती है। तो डेटा जो देती है वो दो लाइन से आता है, एक पॉजिटिव लाइन और एक निगेटिव लाइन। इस लाइन में दो सीरीज में कैपेसिटर लगे होते हैं और दो सीरीज में इसके रजिस्टर भी लगे होते हैं, और एक रजिस्टर होता है जो कि पॉजिटिव और निगेटिव दोनों लाइन में, यानी ये जो डेटा की दोनों लाइन आ रही हैं इन दोनों लाइन में लगा हुआ होता है। इतना तो हो ही रहा है। अब देखिए ये सारी चीजें सब कोई चेक कर लेता है कि हाँ भाई यहाँ पे जीआर आ रहा है, इसका मतलब कि सारी चीजें ऑल राइट हैं और हमारी आईसी अब काम करनी चाहिए। ऐसा नहीं है, यहाँ पे दो और कैपेसिटर्स लगे हैं, एक D2 C1 के बीच में लगा हुआ है और एक D1 और B1 के बीच में लगा है। ये दोनों कैपेसिटर्स जो हैं वो सीरीज में लगते हैं, एक C1P एक C1N जो कि D2 और C1 के बीच में लगे हुए हैं, एक D2P D1 और D2N जो कि B1 के बीच में लगा है। यानी एक जो हमारा रिंगर आईसी दो वोल्टेज भेजता है, एक पॉजिटिव के लिए वोल्टेज भेजता है और एक निगेटिव के लिए वोल्टेज भेजता है। तो अब अगर ये दोनों सीरीज के कैपेसिटर में एक भी कैपेसिटर नहीं रहेगा तो भी हमारा जो रिंगर आईसी है वो वर्क नहीं करेगा। ठीक है, सब जब रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है तब हमारा जो ऑडियो आईसी है
वो वोल्टेज हमारा आउट करता है। ठीक, तो अब हमको क्या करना है, सबसे पहले ये देखना होगा कि वीपीएच इसको मिल रही है, यानी वीसीसी इसको मिल रही है कि नहीं मिल रही है। उसके बाद इनेबल आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और जो ये डेटा आ रहा है कि नहीं। देखो, तो डेटा आए या ना आए, रिंगर तो वर्क हमारा हर समय करता ही रहेगा। ठीक है, क्योंकि देखो अगर मान लो डेटा नहीं आता, तो जब हम रिंगर को कमांड दे रहे थे वर्क करने का, तो उस समय जो रिंगर आईसी के दोनों जो आउटपुट्स थे, उस पर वोल्टेज तो क्या होना चाहिए था, आना ही चाहिए था, बट ऐसा नहीं हो रहा है। तो इट मींस ये इस लाइन की कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहले तो हमारा रिंगर आईसी वर्क करे और इस पे वोल्टेज दे दोनों लाइन पे, स्पीकर के पॉजिटिव और स्पीकर के निगेटिव पे, तब ना बात आएगी कि हाँ ये लाइन सही है कि खराब है। तो फिलहाल अभी हमको ये दोनों ही सप्लाई को क्या करना होगा, चेक करना होगा। और साथ ही साथ यहाँ पे जो दो कैपेसिटर सीरीज में लगे हुए हैं, किस लिए लगे हुए हैं पता है? ठीक, तो उसको हमें क्या करना होगा, चेक करना होगा। तो फिलहाल मैं एक वीडियो प्ले कर दिया हूं, ठीक है, और वीडियो प्ले करने के बाद जो भी वोल्टेज हैं, अब देखो वीपीएच तो हम हर समय चेक कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन हमें केवल वीपीएच तो चेक करना नहीं है, हमें यह भी चेक करना है कि इनेबल सिग्नल आ रही है कि नहीं आ रही है। ठीक, तो अब आते हैं हम वापस से अपने बोर्ड पे। ठीक, यहाँ पे सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं कि वीपीएच हमको मिल रही है कि नहीं मिल रही है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे क्या मिल रहा है हमको, वीपीएच मिल रहा है, प्रॉपर वे में मिल रहा है। ठीक, ओके, अब हमको ये चेक करना है कि हमारा इनेबल सिग्नल मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो उसके लिए टीपी हमको खोजना पड़ेगा। ठीक, तो एक बार हम जरा अपने सिमेटिक में देख लेते हैं कि हमारा टीपी है कहाँ। तो टीपी का जो है लोकेशन नंबर है टीपी 1701। देखिए ये बात खास रखिएगा याद कि इसमें आपका सर्च नहीं होता है। ठीक है, यहाँ पे अगर मैं सर्च करना भी चाहूं तो वो सर्च नहीं होगा बच्चा। यहाँ पे देखिए कीवर्ड सर्च नहीं, क्योंकि ये मॉडल में खासकर लेआउट में पीडीएफ का यूज नहीं किया गया है, यहाँ पे इमेज का यूज किया गया। तो इमेज में कभी भी डेटा सर्च नहीं होता है, तो हमको मैनुअली इसको क्या करना पड़ेगा, खोजना पड़ेगा। तो फिलहाल आसपास में अपन देख लेते हैं कि कोई टीपी जैसा वर्ड 1701 से लिखा है कि नहीं लिखा हुआ है। कुछ मिला ऐसा? नहीं मिल। मैप हमने ओपन कर लिया है क्योंकि उसका लेआउट में हमको टीपी मिल नहीं रही थी और उसमें सर्च हम कर नहीं सकते क्योंकि इमेज में फाइल दी हुई। तो यहाँ पे हम चेक करते हैं कहीं कोई टीपी दी हुई है या फिर नहीं। तो देखिए बिट मैप में भी हमको यहाँ पे फिलहाल कोई टीपी नहीं मिली। डायरेक्ट किससे कनेक्शन किया हुआ है इसका, आईसी से किया गया है। देखिए बिट मैप से भी बहुत ज्यादा उम्मीद तो हमको नहीं ही है। तो अब हमें कोई टीपी तो मिल नहीं पाई। चलिए ठीक है, हम क्या करते हैं और अदर सप्लाईज को क्या कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं। ठीक, तो अब हमारे पास अलग सप्लाई क्या है, तो बचते हैं ये दो कैपेसिटर जो कि कैसे लगे हुए हैं, सीरीज में लगे हुए हैं। इनको देख लेते हैं ये प्रॉपर है या नहीं है। तो एक का नंबर है C1704 और एक का नंबर क्या है 1705। लेआउट में आते हैं और इसको देखते हैं। देखिए ये आईसी के जस्ट नीचे इधर ही एक लगा हुआ है C1704 और एक क्या लगा हुआ है 1705 लगा हुआ है। तो इसको ही हमको बोर्ड में क्या कर लेना है, देख लेना है। अब देखो इस पे वोल्टेज वगैरह चेक करने की कोई जरूरत वैसे आएगा, बट चेक करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे हमको बस ये चेक कर लेना है कि प्रॉपर जीआर आ रहा है कि नहीं आ रहा है दोनों साइड पे। ठीक है, तो ये रहा हमारा ऑडियो आईसी। अब देखो यहाँ पे ध्यान से देखो तो एक जो है कैपेसिटर तो लगा है लेकिन दूसरा कैपेसिटर यहाँ पर नहीं लगा हुआ। तो शायद हो सकता है यही हमारा क्या हो, प्रॉब्लम भी हो। एक बार पहले हम दोनों पे क्या कर लेते हैं, जीआर चेक कर लेते हैं। अगर दोनों पे जीआर आ गया, ठीक है,
क्योंकि सीरीज में लगा हुआ है। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए मैं क्या कहना चाह रहा हूं। अभी यहां हम चेक कर रहे हैं तो यहाँ पे हमको कितना जीआर मिल रहा है 575, और यहाँ पे हमको कितना जीआर मिला 5। ठीक, अब देखो ये वाली जगह हमारी क्या है, खाली है ना, और हमको दिख भी रहा है कि यहाँ से कुछ ना कुछ कंपोनेंट क्या किया गया, रिमूव किया गया। अब देखो यहाँ पे देख रहा है कि जो जीआर आ रहा है वो 627 है, और यहाँ पे जो जीआर आ रहा है वो कितना है 579। यहाँ जरूर कोई ना कोई कंपोनेंट तो सीरीज में लगाओ, तो वो सीरीज में लगने वाला कंपोनेंट कौन सा है, कैपेसिटर। ठीक है, अब हमको यहाँ पे कैपेसिटर लगाना पड़ेगा कि नहीं लगाना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा। भाई सीरीज में चाहे रजिस्टर हो, चाहे कैपेसिटर हो, चाहे कॉइल हो, अगर नहीं है तो वहां पे क्या करना पड़ेगा, लगाना। एनसी हो तो बात अलग है, लेकिन यहाँ एनसी तो नहीं ना है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे कैपेसिटर लगाएंगे। अब कैपेसिटर लगाने के लिए आप क्या कीजिए, पहले चेक, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं कितने वैल्यू का कैपेसिटर है, और कैपेसिटर का वैल्यू उसके हिसाब से किसी बोर्ड से चेक करके लगा सकते हैं, या फिर सेम बोर्ड हो तो वहां से भी उठा करके आप लगा सकते हैं। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, कोई भी ऑडियो सेक्शन से एक इसी तरीके के कैपेसिटर क्या करते हैं, बोर्ड में लगा देते हैं। से हम क्या करते हैं, कैपेसिटर निकाल करके और एक कैप वहां पे क्या करते हैं, लगा देते हैं। कैपेसिटर लग गया। अब इसको हम वापस से क्या करते हैं, लगाते हैं। देखिए वापस लगाने से पहले अभी हम चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे दोनों पे फिर से वैल्यू आ रही है कि नहीं आ रही है। ठीक है, अभी वही किया, एक प्रोब को ग्राउंड, और यहाँ पे हमने चेक किया। देखिए इस साइड भी वैल्यू आ रही है और इस साइड भी क्या आ रही है, वैल्यू आ रही है। ठीक है, तो हमारा कैपेसिटर क्या है, बिल्कुल ओके लगा हुआ। अब फिर से हम सेट को ऑन करते हैं। देखिए फॉल्ट तो हम लोगों ने क्या किया था, ऑलरेडी चेक किया था। अब देखो क्या है कि वीडियो में ऐसा लगता है कि ये तो सामने सामने का है, और सर ने क्या किया कि इतनी बड़ी कहानी सुना दी। ठीक, तो देखो कहानी किसके लिए है, जो लोग ऑलरेडी प्रॉपर आई स्कैन कर लेते हैं बोर्ड का, और वो सेक्शन को अच्छी तरीके से क्या करते हैं, पहचानते हैं। लेकिन वो बंदा जो पहली बार इस तरीके के मॉडल को देख रहा है, उसे क्या पता होगा, उसको तो ये चीज बिल्कुल नई नहीं रहेगी। तो क्या वो बंदा ये समझ पाएगा कि हमको कहाँ पे काम करना है। अच्छा, ये जो कंपोनेंट निकला है वो हमारे लिए जरूरी है कि नहीं है, ये उसको पता रहेगा। जो लोग काम करते हैं तो सील्ड को ओपन करते हैं। अब ये जो कंपोनेंट है दो ही कारण से निकल सकता है, या तो कोई ये समझा होगा कि ये जरूरी नहीं है कंपोनेंट, इसलिए उसको निकाल दिया होगा, या तो जब सील्ड निकाली जा रही होगी उस समय इसको निकाला होगा। तो न जानने में ही इस तरीके की चीजें हुई हैं कि फिर दोबारा उसको लगाया नहीं है और ऑडियो बनने के लिए हमारे पास आया। तो कोई तो एक बंदा है ना जो कि इस चीज को नहीं जानता है, तो बस ये उसी के लिए मैंने किया है। ठीक है, और जो जानता है फिर उसको बताने की वैसे भी कोई आवश्यकता नहीं है। अब आप लोग जब भी काम करोगे तो इस चीज का ध्यान रखोगे ना, हर एक चीज को बारीकी से, क्योंकि देखो छोटी सी छोटी चीजें भी जो होती हैं जब हम उसको नोटिस नहीं करते हैं तो वो क्या करती हैं, प्रॉब्लम करती हैं। आइए फाइनली इसको चेक करते हैं कि हमारा ऑडियो आईसी वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ठीक है, फिर से हम वो चलाते हैं एक वीडियो। नहीं कर रहा है, वर्क कर रहा है। अभी तो हमारा वीडियो चल रहा है कि नहीं चल रहा है, लेकिन अभी भी वर्क नहीं कर रहा। अब हम चेक करेंगे कि अब हमारा वोल्टेज बन रहा है या फिर नहीं बन रहा है। तो देखिए अब मामला फंस गया कि नहीं फंस गया,
अभी तो सामने दिख रहा था कि सर कंपोनेंट लगा दीजिए, एक झटके में हो गया, लेकिन अब फंसा कि नहीं फंसा। तो अब फिर हम चेक करेंगे कि यहाँ वोल्टेज बन रहा है कि नहीं बन रहा है। अभी भी हमारा ऑडियो चल रहा है ना, लेकिन अभी भी कोई भी वोल्टेज का आउटपुट नहीं है। अब तो हमारी सारी की सारी सप्लाईज भी क्या है, ओके। अभी भी हमारा रिंगर आईसी वर्क नहीं कर रहा। तो अब हम क्या करेंगे, एक बार रिंगर आईसी को क्या करेंगे, रिवॉल्व करेंगे, या फिर दूसरी रिंगर आईसी लगा करके चेक करेंगे। ठीक है, ओके, आइए करते हैं इसको। तो अभी इसका अपन रिंगर आईसी को ही बदल देते हैं। देखिए थोड़ा सा रिंगर आईसी जो है वो भी क्या है, सही से लगा हुआ नहीं है। तो हम अब चाहे सीधे सीधे आईसी को क्या कर देते हैं, तो हमने आईसी को क्या कर दिया है, रिमूव कर दिया है। ठीक है, तो अब जैसे जो हम लोग इनेबल सिग्नल वाली जो लाइन थी, वो लाइन को तो हम चेक कर नहीं पाए थे। ठीक है, वैसे भी अभी हम उसको हॉट टेस्टिंग में नहीं चेक करेंगे, हम उस पर जीआर चेक कर सकते हैं कि जीआर प्रॉपर है या नहीं है। ठीक है, और साथ ही साथ जो लाइन आ रही है हमारी ऑडियो आईसी से, उसको भी हम क्या कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। और डायरेक्ट हम कहाँ चेक करेंगे, ये आईसी के पैड पे ही चेक कर लेंगे। समझ रहे हैं बात को? ठीक है, तो हम इसको पहले प्रॉपर हम क्या कर देते हैं, क्लीन कर देते हैं। ये क्लीन कर दिया हमने। तो देखिए थोड़ा जूम मैं करूं तो देखिए यहाँ पे ये जो दोनों पैड है वो इस कैपेसिटर और यहाँ दो रजिस्टर सीरीज में लगे हैं, और यहाँ जो दो कैपेसिटर लगे हुए हैं उनसे होकर के यहाँ पे दो लाइन आ रही है। ठीक है, तो यही जो लाइन है वही ऑडियो आईसी से आ रही है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ वैल्यू है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वैल्यू है ना, और यहाँ पे भी क्या है, वैल्यू है। अब बात को समझिएगा जरा, यहाँ पे भी वैल्यू है, यहाँ पे भी वैल्यू है, लेकिन इधर कहीं पे भी हमको कोई वैल्यू देखने को नहीं मिली ना। तो ऐसा इसलिए है क्योंकि सीरीज में क्या लगा हुआ है, कैपेसिटर लगा हुआ है ना। अगर सीरीज में कैपेसिटर नहीं रहता तो हम वो पैड पे क्या देखने को मिलती, वैल्यू। अब हम क्या कर सकते हैं, कंटिन्यूटी चेक कर सकते हैं कि कंटिन्यूटी प्रॉपर है या नहीं है। तो देखिए यहां से और ये रजिस्टर तक प्रॉपर कंटिन्यूटी है, इस पैड से इस रजिस्टर तक प्रॉपर कंटिन्यूटी है कि नहीं है। अच्छा, ये रजिस्टर से और ये कैपेसिटर के बीच में प्रॉपर कंटिन्यूटी है, बिल्कुल है। यहां से और यहां प्रॉपर कंटिन्यूटी है, बिल्कुल। तो ट्रैक तो हमारा बिल्कुल क्या है, ओके, कहीं से ट्रैक में कोई दिक्कत नहीं है। चूंकि सीरीज में क्या लगा हुआ है, कैपेसिटर लगा है, इसलिए हमको पैड पे कोई वैल्यू देखने को नहीं मिल रही। ठीक है, ओके। बाकी अब देखिए, अभी जो इनेबल सिग्नल की लाइन है यहाँ पे देख लीजिए, अब यहाँ पे भी हमको क्या मिल रही है, प्रॉपर वैल्यू मिल रही है ना, यानी ट्रैक इसका भी सीपीयू से बिल्कुल क्या है, ओके। अब हम यहाँ पर ऑडियो आईसी जस्ट क्या करते हैं, रिंगर आईसी क्या कर देते हैं, लगा देते हैं। ठीक है बच्चा, और इसका रिंगर आईसी हम लोगों ने चेंज कर लिया है। ठीक है, तो अब इसका देखते हैं कि रिजल्ट क्या आता है। अभी भी हमारा ऑडियो बजता है या नहीं बजता है। अगर अभी भी ऑडियो हमारा नहीं बजता है तो फिर हम अब जितना भी हमारा ऑडियो आईसी से रिंगर आईसी में आने वाली लाइन है उनको चेक करेंगे हम। ठीक, और एक बार आईसी को उठा करके फिर
जो इनेबल की सिग्नल की लाइन आ रही है उस पर भी हम प्रॉपर वोल्टेज चेक करेंगे। क्योंकि इसका कोई बीच में टीपी या फिर कोई कंपोनेंट हमको लगा हुआ दिखाई नहीं दिया है, तो आईसी उठा करके ही हमको चेक करना पड़ेगा। खैर, अभी फिलहाल सेट हमारा ऑन हो गया है। तो देखिए, लॉक हमने खोला जैसे, तो लॉक खोलने की आवाज आई है और ये चार्जिंग लगने का भी साउंड आ रहा है। तो इट मीन्स कि हमारा जो ऑडियो का प्रॉब्लम था वो लगभग सॉल्व हो गया है। हम एक बार गाना चला करके भी आपको, या मतलब ऑडियो चला करके हम आपको सुना देते हैं। मैसेज भी कंटिन्यू आ रहे हैं। थोड़ा देखिए, बज रहा है। तो इस तरीके से हम किसी भी ऑडियो के न बजने के फॉल्ट को हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, देखिए अभी क्या है कि हमको ये लगा कि कैपेसिटर चेंज करने से या कैपेसिटर लगाने से केवल हो जाएगा, तो नहीं हुआ। हमने इसका रिंगर आईसी को भी चेंज किया, तो ज़रूरी नहीं था कि केवल कैपेसिटर लगाने से ही प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। हमें थोड़ी सी उसके बारे में और भी चीज़ों को जानना ज़रूरी होता है। अगर हमको डीप नॉलेज है तो ही हम ये चीज़ें कर सकते हैं, अदरवाइज ये लकीर के फकीर जैसा काम हो जाएगा कि हाँ कर दिए, हुआ हुआ, नहीं हुआ नहीं हुआ। बाकी अगर जो भी लोग देख रहे हो, आप अगर आपको सीखना है इस तरीके का काम, तो आप नीचे जो नंबर है उस पर आप कॉल कर सकते हो। पटना का ये ट्रेनिंग सेंटर है, वहाँ पर आप आकर के ट्रेनिंग ले सकते हो। जितने भी नेपाल के लोग हैं, झारखंड के हो गए, या इधर पूर्वांचल यूपी के लोग हो गए, तो आप आसाम के हो गए, अगर आसाम से हैं आप या बंगाल से हैं आप, तो आप हमारे यहाँ आकर के ट्रेनिंग ले सकते हो। टिल देन, बाय बाय।